أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل للمؤمنين يغضوا من أبصارهم ويحفظوا فروجهم ذلك أزكى لهم إن الله خبير بما يصنعون وقل للمؤمنات يغضضن من أبصارهن ويحفظن فروجهن ويحفظن فروجهن ولا يبدين زينتهن ولا يبدين زينتهن إلا ما ظهر منها وليضربن بخمرهن وليضربن بخمرهن على جيوبهن ولا يبدين زينتهن إلا لبعولتهن أو آبائهن أو آباء بعولتهن أو آباء بعولتهن أو أبنائهن أو أبناء بعولتهن أو أبناء بعولتهن أو إخوانهن أو بني إخوانهن أو بني إخوانهن أو بني أخواتهن أو نسائهن أو نسائهن أو ما ملكت أيمانهن أو ما ملكت أيمانهن أو التابعين غير أولي الإربة من الرجال أو الطفل الذين لم يظهروا على عورات النساء ولا يضربن بأرجلهن ليعلم ما يخفين من زينتهن وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين بزرگان محترم برادران عزیز میں پچھلے کئی ہفتوں سے سفر پہ تھا ملک سے باہر تھا اس لیے کافی ہفتوں کے بعد میرا آنا ہوا سورۃ النور کی یہ آیات تلاوت کی ہیں اور اس سورت میں جیسا کہ پہلے بھی اس کا تذکرہ بار بار ہوتا رہا اللہ رب العزت نے پردے کے احکامات عفت اور عصمت کے احکامات حجاب کے احکامات ستر کے احکامات خاص طور پہ اللہ رب العزت نے اس صورت میں بیان فرمائے اس لیے حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ کے بارے میں پہلے بھی عرض کیا تھا کہ حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ نے کوفہ کے لوگوں کو خط میں لکھا تھا کہ اپنی خواتین کو سورۃ النور پڑھوانے کا اہتمام کرواؤ تو اس کے اندر آج بھی جو درس ہے آج کی جو ابھی جو آیات ہم نے تلاوت کی ہیں کلام پاک کی ان آیات میں پردے کے احکامات بیان کیے کہ کس سے پردہ ہے اور کس سے پردہ نہیں ہے عورتوں کو اپنے پردے میں کن چیزوں کا خیال رکھنا چاہیے کن کا نہیں فرمایا کہ قل للمؤمنین یغضوا من ابصارہم ویحفظوا فروجہم فرمایا اللہ رب العزت نے کہ اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ مؤمنین کو کہہ دیجئے یغضوا من ابصارہم کہ اپنی نگاہوں کو جھکا کر رکھو ویحفظوا فروجہم اور اپنے ستر کی حفاظت کرو مردوں کی جو ستر ہوتی ہے وہ ناف سے لے کر گھٹنے تک یہ مردوں کی ستر ہے یہ حصہ کھولنا کسی حال میں جائز نہیں حرام ہے دیکھنا بھی حرام اور اس کو کھولنا بھی حرام ہاں البتہ اگر علاج معالجے کی غرض سے یہ حصہ کھولنا پڑے تو اس کی بہت بقدر ضرورت بقدر مجبوری اس کی اجازت ہے یا میاں بیوی کے لیے یہ ستر ایک دوسرے سے اس کا پردہ نہیں ہے لیکن باقی کسی اور کے سامنے اس کا کھولنا حرام ہے خاص طور پہ آج کل جو مرد حضرات اپنے نیکر پہنتے ہیں کھیل کے لیے فٹ بال کھیل رہے ہیں یا مختلف کھیل ہیں جس کے لیے نیکر پہنتے ہیں تو اس میں گھٹنے سے اوپر تک کا حصہ کھلا ہوا ہوتا ہے یہ کھولنا جائز نہیں ہے
ना खोलना जायज है और ना उसका देखना जायज है। यह हिस्सा सतर है, नाप से लेकर घुटने तक। इसका देखना खोलना किसी और के सामने, किसी के सामने भी ये शरान हराम है। बल्कि उलमा ने तो यहां तक लिखा कि अगर इंसान कमरे में तन्हा है तब भी इस हिस्से को नहीं खोलना चाहिए बिला जरूरत, बरहना नहीं होना चाहिए। कोई मजबूरी है, कोई जरूरत अलग बात है, लेकिन बरहना कमरे में फिरना कि कोई नहीं देख रहा है तो चलो बरहना फिर रहे, उसके बारे में लिखा है कि इंसान सोचता तो है कि मैं बरहना हूं, लेकिन फरिश्ते तो उसके साथ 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 होते हैं। फरिश्तों को हया आती है कि ये इंसान बरहना फिर रहा है। जिन मौके पर अल्लाह ने इंसान को कपड़े उतारने की इजाजत दी उनके अलावा बिना वजह फिरना तन्हा, वो भी उसको मकरूह लिखा। इसलिए ये फरमाया कि मोमिनीन से फरमाया कि यगुज्जू मिन अबसारिहिम व यहफज़ू फुरूजहुम, कि तुम अपनी नजरों को छुपा कर रखो। और लफ्जी तर्जुमा तो इसका जो लिखा है वो ये है कि तुम अपनी शर्मगाहों की हिफाजत करो, लेकिन इसका तर्जुमा हजरत थानवी रहमतुल्लाह अलैह ने लिखा, वो बयानुल कुरान में हजरत थानवी रहमतुल्लाह अलैह ने तर्जुमा लिखा है कि अपनी सतरों को थामो, अपनी सतर की हिफाजत करो, क्योंकि सतर का खोलना भी एक जिना का एक हिस्सा समझा जाता है अगर गलत जगह पर खोली जाए। ज़ालिका अज़का लहुम इन्नल्लाह खबीरुम बिमा यस्नऊन, ये तुम्हारे लिए ज्यादा पाकिजगी का बाइस है। इन्नल्लाह खबीरुम बिमा यस्नऊन, अल्लाह ताला बाखबर है उस काम से जो काम की तुम लोग करते हैं, वो जो काम के वो लोग करते हैं। यहां पर आप देखिए कि सबसे पहली चीज का हुक्म दिया गज़े बसर, नजर को झुकाओ। नजर को झुकाने की आदत डालनी पड़ती है, और मोमिनीन की शान भी यही बयान फरमाई कि मोमिन की शान यह है कि वो अपनी नजर को झुकाकर रखे। और दूसरी चीज फरमाई कि अपनी सतर को हिफाजत करो। हजरत मुफ्ती साहब रहमतुल्लाह ने लिखा मारिफुल कुरान में कि हजरत मुफस्सिरीन फरमाते हैं कि पहला दर्जा, सबसे अब अगला दर्जा नजर की हिफाजत है, और फिर आखिर में फरमाया कि अपनी शर्मगाहों की हिफाजत करो, गुनाहों में मुबतला मत हो। बयान फरमाते हैं कि असल चीज, असल इब्तदा होती है बेहयाई की बदनजरी से। असल चीज बदनजरी, वो बदनजरी बढ़कर इंसान को सिनाकारी पर ले जाती है, बेहयाई पर ले जाती है। इसलिए फरमाया कि पहले नंबर पर अल्लाह रब्बुल इज्जत ने इस बात पर बंद बांधा है कि तुम बुनियाद यह है कि अपने नजर को नीचे रखो, अपने नजर की हिफाजत करो। पहली चीज ये कि नजर को झुकाओ। और असल बात भी यह है कि बदनजरी एक ऐसी चीज होती है कि वो हजारों गुनाहों को जन्म लेने वाली है। ये जितने भी गुनाह होते हैं ना इंसान के, मासियतें, इन गुनाहों की मासियतों के बारे में लिखा है कि इनमें वो कशिश होती है जिस तरह एक जंजीर होती है एक दूसरे से लगी हुई, इसी तरह ये गुनाह एक दूसरे से लगे हुए होते हैं। यही मामला गुनाहों का, यही सवाबों का, कि आदमी एक गुनाह करता है दूसरा गुनाह खुद ब खुद बीच में आता है, दूसरा करता है तो तीसरा गुनाह आता है। बदनजरी करेगा आदमी तो दिल में पाकीजा ख्यालात कहां से आएंगे, दिल में कहां से उसके ख्यालात अच्छे होंगे। ये जो उलमा मना करते हैं इतना ज्यादा कि मखलूत इज्तमात में मत शरीक हो, इसलिए करते हैं कि जब शादी की तकरीबात होती हैं, बड़ी बड़ी इज्तमात होते हैं, औरतें भी तैयार हो के आई, पर्दे वर्दे का तो कोई है नहीं, अगर पर्दे का होता तो मखलूत इज्तमाई क्यों होते, पर्देदार खवातीन का तो वहां गुजर भी नहीं है। अब औरतें भी तैयार होकर आई हैं, मर्द भी तैयार होकर आए हैं, कि इंसान की जब निगाहें नामहरम औरतों के ऊपर कसरत से पड़ती हैं तो फिर दिल में इंसान के पाकीजा ख्यालात कहां आते हैं, फिर तो गुनाहों के ख्यालात आते हैं। और शैतान जब इंसान के सर पर मुसल्लत होता है तो फिर ये तकद्दुस के रिश्ते भी खत्म हो जाते हैं। जब इंसान किसी बेहयाई के माहौल में कसरत से रहता है फिर जो रिश्तों का एक तकद्दुस होता है, रिश्तों की जो एक पाकीजगी होती है, पाकीजगी भी खत्म हो जाती है। तो अल्लामान वलफीज, इसलिए शरीयत ने हुक्म दिया कि पर्दे के अहकाम बड़े अहम है, पर्दे के अहकाम बहुत अहम है, इनकी पाबंदी करना जरूरी है। ये पर्दे के अंदर बेएहतियाती होती है, पर्दे के अंदर जब आपस में ऊंच नीच पैदा होती है, यही ऊंच नीच इंसान को मजीद गुनाहों की तरफ लेकर जाती है, यही ऊंच नीच इंसान को मजीद बेहयाई की तरफ ले जाती है।
आप देखें और आगे जाकर क्या माहौल होगा। जितनी हमारे यहां आज बेपर्दगी फैल रही है, उन बेपर्दगी के पीछे दर हकीकत बदनजरी का असल अमल दखल है। जितनी बेपर्दगी है और उस बेपर्दगी के नतीजे क्या हैं, बेहयाई है, और बेहयाई के नतीजे क्या हैं, आप जानते हैं कि हमारे यहां तलाकों का कितना रिवाज बढ़ रहा है, कितनी तलाकें इन मगरबी ममालिक में आप देखें, इन मगरबी ममालिक में बेतहाशा तलाकें होती हैं। दो काम सबसे ज्यादा होते हैं, एक तलाक है, खुदकुशी, खुदकुशी भी बहुत ज्यादा, हालांकि बड़े तरक्याफ्ता ममालिक हैं लेकिन बेतहाशा खुदकुशियों का औसत है। तो अलमान वल हफीज, ये इतने बड़े बड़े गुनाह हैं, इतने बड़े बड़े कबीरा गुनाह हैं कि इनसे बचना, इनसे बचने की आदत डालना, इनसे बचने का एहतमाम करना, इनके अंदर बेहतियाती हो जाए, तौबा इस्तिग़फ़ार करना, इसका मामूल बनाना जरूरी है, वरना ये चीजें इंसान को बहुत बड़ी बेहयाई की तरफ ले जाती हैं। इसलिए फरमाया कि यगुज़ु मिन अबसारिहिम, पहली चीज हज़्ज़ बसर, नजर को झुकाओ, और आखिरी चीज फरमाई वो इंसान की बेहयाई आती है। वकुल लिल मुमिनात, फरमाया कि तुम मोमिना औरतों से कह दो, वो भी अपनी निगाहों को झुका कर रखें, ये नहीं है कि औरतें सबको देखती फिर उनके हर चीज देखने की इजाजत है। यहुजुजना मिनब सारे हिन्ना व यहफजना फुरूजहुन्ना, और वो भी अपनी शर्मगाहों की हिफाजत करें, वो भी अपने सदर की हिफाजत करें। वला युब्दीन ज़ीनतहुन्ना, और वो अपने जेबो जीनत की चीजों को जाहिर मत करें। औरतें हैं हमारे यहां तो अब बेपर्दगी का माहौल है, शरीयत ने बनाऊ सिंघार की इजाजत औरत को चंद मर्दों के सामने इजाजत दी, जिनकी तफसील भी कलाम पाक ने, अल्लाह रब्बुल इज्जत ने कलाम पाक में बयान फरमाई है जो आ रही है, वरना औरतों को इसकी इजाजत नहीं है कि यूं सरे आम बनाऊ सिंघार करके सब मर्दों के सामने जाती रहे, यह हराम है औरतों के लिए, सख्त हराम है। मर्दों औरतों के लिए भी हराम, और जो औरतों के सरबराह हैं, वालिद हैं या शौहर हैं, उनके लिए भी हराम है कि अपनी औरतों को इस तरीके से निकलने दें, उनको रोके जिस हद तक रोक सकते हैं। इसलिए कि कुरान करीम में अल्लाह रब्बुल इज्जत ने मना फरमाया, कि किसी इंसान का बनाया हुआ मसला नहीं है। तो फरमाया कि वकुल लिल मुमिनात यहुजुजना, औरतों से कह, मोमिना औरतों से फरमा दीजिए, यहुजुजना मिन अबसारिहिन्ना, अपनी निगाहों को झुका कर रखें, वयहफजना फुरूजहुन्ना, और अपनी सतर की हिफाजत करें, वला युब्दीन ज़ीनतहुन्ना, अपने बनाओ सिंघार को वो जाहिर ना करें, इल्ला मा ज़हर मिन्हा, मगर वो हिस्से जो जाहिर है इंसान के। इसकी दो तफसीरें बयान फरमाई, एक तो तफसीर हजरत अब्दुल्ला इब्ने अब्बास रजी अल्लाह अन्हुमा की है, वो तफसीर ये फरमाते हैं कि औरतों की वो चीजें जिनका छुपाना मुमकिन नहीं है, जैसे औरत ने ऊपर बुरका पहना हुआ और अपने सर के ऊपर कोई चादर डाली हुई है, वो तो सामने आएंगी, उनको देखा जा सकता। दूसरी तफसीर हजरत अब्दुल्ला इब्ने मसूद रजी अल्लाह अन्हु की है, वो फरमाते हैं कि इससे मुराद है कि वो हिस्से जो कि औरत का खुलना ना गुजीर है, जैसे हाथ है, जब औरतें निकलती हैं तो हर वक्त दस्ताने चढ़ाना मुमकिन नहीं होता, पैर है, हर वक्त मोजे पहनना मुमकिन नहीं होता, खासतौर पर गर्म मौसम के अंदर, तो इनका खोलना औरत के लिए जायज है। तो ये तफसीर बयान फरमाई कि वला युब्दीन ज़ीनतहुन्ना, कि औरतें अपने अपनी जीनत को, अपने बनाओ सिंघार को जाहिर ना करें, इल्ला मा ज़हर मिन्हा, मगर वो हिस्से जो कि औरत के खुले रहते, मजबूरन खोलने पड़ते। वल यज़रिबना बिखुमुरिहिन्ना अला जुयूबिहिन्ना, और फरमाया कि औरतें अपने दुपट्टों को अपने सीनों पर, अपने गिरेबानों पर डाल के रखें, क्योंकि पहले जमाने में यह रिवाज था कि औरतें अपने सर के ऊपर दुपट्टा डालती थी और उसको पीछे की तरफ ले जाती थी, सीने खुले रहते थे, और अमूमन गिरेबान जो हैं वो सीने पर ही होते हैं, इसलिए पुराने करीम ने इसको यूं ताबीर किया कि औरतों को चाहिए कि वह अपने दुपट्टों को अपने सीनों के ऊपर डालकर रखें, अपने सीनों को खुला ना रखें, क्योंकि ये भी इंसान की एक बदनजरी का एक बहुत बड़ा जरिया होती है। ये सारे अहकाम बयान करके कुरान करीम ने बयान फरमाया कि किन औरतों के लिए किन के सामने जाना जायज है, किन के सामने जाना जायज नहीं, वो महारिम की लिस्ट है, महारिम की फहरिस्त है। मजीद तफसील में जाने से पहले मैं दो बातें अर्ज कर दूं।
पहली बात तो यह है कि दो चीजें अलग अलग हैं। एक है हिजाब के मसले, पर्दे का मसला, और एक है सतर का मसला। हिजाब तो इन जो जिन मर्दों के नाम आगे आ रहे हैं, जिन किस्म के मर्दों के नाम आगे आ रहे हैं, औरतों के लिए उनसे तो हिजाब करना जरूरी नहीं है, उनके अलावा से हिजाब करना जरूरी है, पर्दा करना जरूरी है। और वो तफसील आ रही है कि शौहर है, वालिद है, बेटा है, भांजे हैं, भतीजे हैं, ये इनके सामने औरत जा सकती है। जाने का मतलब ये है कि उनसे हिजाब नहीं है, उनसे पर्दा नहीं है, लेकिन सतर खोलना इनमें से किसी के सामने जायज नहीं सिवाय शौहर। सतर के मामला बिल्कुल अलग है। सतर क्या है कि औरत का पूरा जिस्म अल्लाह ने सतर बनाया, पूरा जिस्म औरत का छुपाना फर्ज है, बाल भी छुपाना चाहिए। औरत का जिस्म है, पेट है, कमर है, सीना है, जो मर्दों के सामने खोलना, जिसका टांगे हैं, मर्दों के सामने खोलना जायज नहीं। लेकिन एक औरत का दूसरी औरत के सामने जो हिस्सा खोलना जायज नहीं है, वो वही है कि नाप से लेकर घुटने तक वो एक औरत दूसरी औरत के सामने भी नहीं खोल सकती, वो उसके लिए हराम है, जायज नहीं है। इसी तरीके से पेट और कमर को भी बाज लोगों ने इसमें सदर में शामिल फरमाया। तो जहां मतलब यह है कि पर्दा इनसे नहीं है, मतलब उसका यह कि पर्दा तो नहीं है लेकिन सतर खोलना इनके सामने भी जायज नहीं सिवाय शौहर के। इस तफसील को सामने रखकर इन आयात का तर्जुमा देखिए। अल्लाह रब्बुल इज्जत फरमाते हैं कि वला युद्दीन ज़ीनतहुन्ना, औरतें अपने बनाव सिंगार को और जीनत को जाहिर न करें, इल्ला लिबुउलतिहिन्ना, मगर शौहर के सामने। शौहर के सामने तैयार होकर आए, अपने कपड़े हैं, जेब व जीनत है, बनाव सिंगार है, खुशबू है, ये सारे इस्तेमाल कर सकती हैं। औ आबाइहिन्ना, या अपने वालिद के सामने आ सकती हैं। औ आबाइ बुउलतिहिन्ना, या अपने शौहर के वालिद यानी सुसर इनके सामने आ सकती हैं। औ अबनाइहिन्ना, या अपने बेटे। औ अबनाइ बुउलतिहिन्ना, या अपने खाविंद के बेटे जो किसी और औरत से पैदा हो, शौहर है उसकी कोई और बीवी है, उसकी जो औलाद है वो भी इसके महारिम में आते हैं। और इख्वानहिन्ना, या अपने भाई इनके सामने आ सकती हैं। और बनी इख्वानहिन्ना, या भाइयों के बेटे यानी भतीजे इनके सामने खवातीन आ सकती हैं। और बनी अखवातहिन्ना, या अपनी बहनों के बेटे भांजे उनके उनसे पर्दा नहीं है। और निसाइहिन्ना, या अपनी जो औरतें हैं, जो औरतें हैं इनके सामने भी आ सकती है, एक औरत दूसरी औरत के सामने आ सकती है। औ मा मलकत अयमानुहुन्ना, या वो औरतें जो कि बांदियां हैं, यानी जो शौहर है या अब खुद है, इनकी जो अपनी बांदियां हैं वो मुराद है। अभी ताबीन गैर उलिल इर्बत मिन अर्रिजाल, या वो मर्द जो कि जिनको औरतों से कोई दिलचस्पी ना हो। पहले जमाने में जिस वक्त आयात नाजिल हुई, उस वक्त मर्दों की एक ऐसी किस्म पाई जाती थी जो बिल्कुल, जिसके बाद जिसकी तफसीर में यूं लिखा है, हजरत थानवी रहमतुल्लाह अलैह ने भी लिखा, जो मुफ्ती साहब रहमतुल्लाह अलैह ने मारिफुल कुरान में लिखा, कि इससे मुराद ऐसे बदहवास मर्द होते हैं जिनको किसी चीज का होश नहीं होता, उनको औरतों से भी कोई दिलचस्पी नहीं होती। एक खातून के बारे में लिखा, एक मर्द के बारे में लिखा है हजरत आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा के हवाले से, कि एक को एक मुलाजिम थे, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घर में आते जाते थे, तो उम्मुल मोमिनीन हजरत आयशा रजी अल्लाह अन्हा उनको आने देती थी। वो समझती थी कि इनको ये उसी किस्म में दाखिल है जिनको औरतों से कोई दिलचस्पी नहीं है। तो एक मरतबा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसकी बातें सुनी, तो फिर आपने उनको मना कर दिया कि तुम आज से भी घर में जाने की इजाजत नहीं है। तो ये किस्म आजकल अगर किसी के घर में है तो वो इससे मुस्तस्ना है, वरना घरेलू जो मुलाजिम होते हैं उनसे पर्दा है, और उसी तरह पर्दा है जैसे एक नामहरम से पर्दा होता है। उसके अगर उनका घरों में आना जाना है तो उनका ऐसा अहतमाम करना जरूरी है कि उनसे पर मुकम्मल पर्दा भी रहे, और कोई चीज लेते देते उनके हाथ आपस में ना टकराएं, इसका अहतमाम करना घर में जरूरी है, और बिला वजह गुफ्तगुशनीद उनसे करना ये भी उनसे ममनू है, जैसा कि हजरत मुफ्ती साहब रहमतुल्लाह अलैह ने मारिफुल कुरान में लिखा। इसको फरमाया कि अभी ताबीईन, या वो आने जाने वाले लोग मर्द, गैर उलिल इरबत मिन अर्रिजाल,
जिनका औरत से कोई गरज नहीं है। अभी तिफल अल्लज़ीन लम यज़हरू अला औरातिन निसा, या वो नाबालिग बच्चे, छोटे बच्चे जिनको के अभी जो बुलूग की हद तक नहीं पहुंचे, न समझदार हुए। एक तो बालिग तो नहीं होते लेकिन समझदार होते हैं, लेकिन ऐसे समझदार भी नहीं हुए जिनको के नामहरमों के मामलात का पता। ये मर्द जो हैं इनके बारे में अल्लाह रब्बुल इज्जत ने फरमाया कि इनसे औरत का पर्दा नहीं, इसके अलावा सबसे औरत का पर्दा। इनके सामने जाना या इस तरीके से जाना कि सर के बाल खुले हों, सीना खुला हो, जिस्म खुला हो, ये सूरत इस सूरत के साथ जाना ये जायज नहीं है। यहां पर जो बात बयान फरमाई अल्लाह रब्बुल इज्जत ने, अब ये देखिए हजरत, ये जो नजर की बात जैसे मैंने अर्ज की आपको, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, النظر سهم من سهام ابلیس مسموم من تراها مخافه عبدت ایمان جدید حلاوته في قلبي او كما قال صلى الله عليه وسلم, कि कोई इंसान अगर बदनजरी करता है, उसकी नजर अगर किसी नामहरम पे पड़ती है और फिर वो अपनी नजर को हटा लेता है, तो फरमाते नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, नजर एक ऐसा जहरीला तीर शैतानों के तीर में से है, जो शख्स बावजूद दिल के तकाजे के अपनी नजर फेर ले तो मैं उसके बदले उसको ऐसा पुख्ता ईमान दूंगा जिसकी लज्जत वो अपने कल्ब में महसूस करेगा। कहते ऐसा ईमान उसको अता करूंगा उसकी लज्जत वो अपने कल्ब के अंदर महसूस करता, यानी उसका दिल चाहता है, मौके उसको मयसर है, वो बदनजरी कर सकता है, लेकिन ये सोचकर अपनी नजर को हटा लेता है कि नहीं, ये मेरे लिए अल्लाह रब्बुल इज्जत ने मना फरमाया, अब उस नजर को वो हटाता है। अल्लाह रब्बुल इज्जत फरमाते हैं कि ऐसे इंसान को मैं ईमान की हलावत कल भी उसको नसीब अता करता हूं और वो ईमान की हलावत अपने दिल के अंदर महसूस करता है। हजरत सही मुस्लिम में हजरत जरीर बिन अब्दुल्ला बजली रजी अल्लाह अनु से रिवायत है, उन्होंने हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से रिवायत फरमाया, वो फरमाते हैं कि अगर किसी इंसान की बिला इरादा अचानक किसी गैर महरम औरत पर नजर पड़ जाए तो क्या करना चाहिए, तो हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हुक्म दिया कि अपनी नजर उसकी तरफ से फेर लो, अपनी नजर उसकी तरफ से फेर लो। अब जब ये मामलात आ गए, अब देखिए जिनका जिनका इस्तिस्ना फरमाया वो कौन कौन लोग हो गए, शौहर, बाप, भाई, बेटे, शौहर के बेटे जो किसी दूसरी औरत से हैं, भांजे, भतीजे, नाबालिग छोटे बच्चे और वो मुलाजमीन जिनको औरतों से बदहवास किस्म के लोग, जिनको औरतों से कोई दिलचस्पी ना हो, ये लोग मुस्तस्ना। इसके अलावा किसी और के सामने फरमाया कि औरत का अपने बनाव सिंगार को जाहिर करना, किसी औरत का दूसरी औरत के सामने अपना सतर खोलना, मर्द का किसी दूसरे मर्द के सामने अपना सतर खोलना, जिस्म खोलना, ये सारी चीजें शरान हराम और नाजायज। अब देखिए इन तमाम बातों के अंदर, इन तमाम चीजों के अंदर इस बात को वजाहत के साथ अल्लाह रब्बुल इज्जत ने बयान फरमाया कि जब भी कोई औरत बाहर निकलती है तो इस बात का ख्याल करे कि उसकी निगाह किसी दूसरे की निगाह इसकी तरफ ना उठे, अपनी तरफ से कोई ऐसी दाइया उसके अंदर मौजूद ना हो। और लफ्ज भी अल्लाह रब्बुल इज्जत ने जो इरशाद फरमाया वो यूं फरमाया कि जो अज़रा अल्फाज पर गौर फरमाए कि अल्लाह रब्बुल इज्जत फरमाते हैं कि वला युब्दीन ज़ीनतहुन्ना, औरतें अपने बनाव सिंगार को जाहिर ना करें। हजरत मुफ्ती साहब रहमतुल्लाह अलैह ने लिखा मारिफुल कुरान में कि जाहिर ना करने का मतलब यह है कि जब वो औरतें बाहर निकले कोई ऐसा इकदाम अपनी तरफ से ना करें कि गैर मर्दों की नजरें उस औरत की तरफ उठें। उसमें से एक चीज लिखी कि बेशक बुरका पहने, पर्दा करें, लेकिन ऐसा बुरका, ऐसा पर्दा कि उस पर बुरके को देखकर लोग मुतवज्जे हों, ऐसा बुरका पहनना भी दुरुस्त नहीं, बल्कि कि ऐसे नक्श निगार वाले बुरके, ऐसी शानदार कढ़ाइयों वाले बुरके कि जनाब लोग अब बुड़बुड़ के देख रहे हैं कि साहब वाइस ने कैसा शानदार बुरका पहन लिया। तो मकसद तो यह था कि गैर महरम की निगाहों से बचे, यहां उसकी नजर गैर महरम की उठी उसके बुरके के ऊपर रही है। इसीलिए हमारे उलमा भी मना फरमाते हैं कि बहुत ज्यादा नक्शो निगार और बेहतरीन किस्म के ऐसे बुरके जो किसी की नजर उठने का बाइस बने
उसके लिए वो हलाल नहीं है। दूसरी चीज खुशबू लगाना, खुशबूएं लगाकर बाहर निकलना कि ऐसी खुशबूएं लगाई, ऐसी परफ्यूम लगाया, घर में लगाएं जिसमें घर में अपने बच्चे मौजूद हैं, अपने बाप है, भाई है, शौहर है, उनके सामने तो आप खुशबू लगाएं, जरूर लगाएं, लेकिन उसको लगाकर इस तरह बाहर निकले कि अब लोगों की निगाहें और लोगों के दिल उसकी तरफ मुतवज्जे हो, यह सूरत भी जायज नहीं है। क्यों? इसलिए तो कुरान करीम ने क्या फरमाया कि वला युबदीन ज़ीनतहुन्ना, अपनी जीनत को जाहिर ना करना, अपने बनाओ सिंघार को जाहिर मत करो। बनाओ सिंघार शौहर के लिए है, बनाओ सिंघार अपने महारिम के सामने है, गैर महारिम के सामने बनाओ सिंघार नहीं है। इसलिए इन बातों का इस्तेमाल करना इन ख्वातीन के लिए भी जरूरी है और हमारे घरों के मर्दों के लिए भी जरूरी है कि अपने माहौल को पाकीजा बनाने के लिए सख्ती ना करें घरों में, लेकिन औरतों को मसला बताएं, औरतों का जहन बनाएं, अपनी बेटियों का, अपनी बहनों का, अपनी बीवियों का, अपने खानदान की बच्चियों का, उनका जहन बनाएं, उनको मसला बताएं। आप मसला बताएं सीधे तरीके से, मसले का असर अल्लाह ताला जरूर दिल पर डालते हैं। आज नहीं मानेगा कोई, कल नहीं मानेगा कोई, परसों नहीं मानेगा, कभी ना कभी तो मानेगा। बाज़ोकात इंसान मानता है अमल नहीं करता, मानता तो क्या आदमी, ये तो मानता हूं शरीयत का मसला, अमल नहीं हो रहा। चलो मसला तो पता चले, बात तो इंसान के कान में जाए। अब देखिए जब ये मसला हमारे यहां बुजुर्गों ने बयान किया कि मखलूत इज्तिमात में मत शरीक हो, तो बहुत सारे लोग इसको बुरा मनाते हैं कि जी आप ये किस जमाने की बातें कर रहे हैं कि मखलूत इज्तिमात में शरीक ना हो। आप किस जमाने की बात है, आजकल तो हर इज्तिमाम, आजकल तो अगर 100 इज्तिमात हो रहे हैं तो 100 में से 99% मखलूत इज्तिमात होते हैं। लेकिन आप अगर जहन बनाए अपने घर की औरतों का, खुद अपना जहन बनाए, तो आप यकीन माने कितनी बड़ी खराबियों से हम बच सकते हैं। इन तकरीबात से हमारी जो बच्चियां जाती हैं, हमारी जो औरतें घरों में इज्तिमात में शरीक होती हैं, वो जब दूसरी औरतों को जिस अंदाज में देखती हैं तो फिर वो उनकी नकल करती हैं अपने घरों में, बेपर्दगी का माहौल बढ़ता है। जब एक गुनाह कसरत के साथ होने लगे, एक गुनाह बहुत ज्यादा होने लगे, तो कुरान करीम में भी फरमाया तौबा की कबूलियत में कि वलम युसिरु अला वलम युसिरु, कि वो लोग अपने गुनाहों पर इसरार ना करते हैं। इसरार करने का क्या मतलब है कि गुनाह किए चले जा रहे हैं, तौबा नहीं करते। वलम युसिरु अला मा फालतुम नादिमीन, अपने किए पर वो इसरार कर रहे हैं, उसके पर नादिम नहीं है। कुरान करीम ने फरमाया तो उलमा ने लिखा कि वहां फिर ऐसे घर, ऐसे लोगों पर भी अल्लाह का अजाब भी उतरता है, ऐसे लोग फिर अल्लाह की पकड़ में भी आते हैं बेहयाई की वजह से। आज आप देखें कि हमारे घरों में कितनी परेशानियां, घरानों में कितनी झगड़े और बहुत बड़े मसले बेहयाई की वजह से। हमारे दारुल इफ्ताओं में आप जाकर देखें, इतनी तलाकों के मसले आते हैं, इतनी तलाकों के मसले आते हैं और बढ़ रहे, कम नहीं हो रहे तलाकों के मसले। आप दारुल इफ्ता में देखें तो सबसे ज्यादा मसले तलाकों के पूछे जाते हैं और नित नई किस्में तलाकों के, नित नए वाकया तलाकों के। इन सब की बुनियादी वजह क्या है? कुछ तो इख्तलाफात हकीकत में होते हैं, मिजाज नहीं मिला मियां बीवी का, ऐसे की बहुत मामला पेश आते हैं। लेकिन एक बहुत बड़ा अंसर हमारे मुल्क में मुसलमानों में तलाक का, वो किस बुनियाद पर है? बेहयाई की बुनियाद पर। शौहर को शक है अपनी बीवी पर, बीवी को शक है अपने शौहर पर। उन शक की बुनियाद क्या है? शक की बुनियाद यह कि औरत बेमुहाबा बाहर निकलती है, गैर मर्दों के साथ उसका इख्तलात है, मर्द का गैर औरतों के साथ मिलना जुलना, जिसकी वजह से घरों में झगड़े हैं। हमारे मुल्क में तलाक के मसले बढ़ रहे हैं, कम नहीं हो रहे। और आप जाएं उन ममालिक में जहां पर बिल्कुल ही आजादी है, इन मगरबी ममालिक में जाएं आप, जहां बिल्कुल आजादी है, कोई रोक टोक कर भी नहीं सकता अपनी जवान औलाद पर, जवान बेटी पर, जवान बेटे पर कोई रोक टोक नहीं कर सकता। वहां इस कदर तलाकों के मामलात हैं कि कोई इससे बड़ा मसला ही शायद कोई नहीं है, हर दूसरे का मसला तलाक है। बल्कि वो लोग तो अब बेहयाई की वो हुदूद को क्रॉस कर चुके कि निकाह के बगैर रहते हैं, तो नतीजा ये निकलता है बेहयाई का। और फिर ये हमारे यहां जो इंटरनेट है, अब तरह तरह के सहूलतें हैं, मुफ्त सहूलतें हैं, उसकी वजह से बेहयाई का जो रिवाज है, उसकी वजह से जो मामलात हैं वो और ज्यादा घरों के अंदर तबाही डाल रहे हैं। तो कुरान करीम ने तो इसीलिए ये बात पहले मरहले पर इस बात को रोका है
کہ تم سب سے پہلی چیز فرمائے نظر کو جھکاؤ. نظر کو جھکانے کا مطلب یہ ہے کہ بے حیائی کی چیزوں کو مت دیکھو, کہ تمام خرابیوں کی جڑ یہاں سے شروع ہوتی ہے. اور دوسرے نمبر پر مفتی صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے لکھا کہ اس کی انتہا جا کر زنا پہ ختم ہوتی ہے. اس لیے قرآن کریم نے ابتدا کو اور انتہا کو بیان کیا, فرمایا کہ یغضوا من ابصارہم, نظر کو جھکاؤ, ویحفظوا فروجہم, اور اپنے شرمگاہوں کی حفاظت کرو, سطر کو تھامو. مطلب یہ ہے کہ ابتدا یہ اور انتہا یہ, درمیان کے جو مرحلے ہیں وہ دوسرے ہیں. اس لیے یہ معاملات بڑی اہمیت کے ہیں اور اس کی عادت ڈالنے کی ضرورت ہے. پھر آگے فرمایا اللہ رب العزت نے, وَلَا يَزْرِبْنَ بِأَرْجُلِهِنَّ لِيُعْلَمَ مَا يُخْفِينَ مِنْ زِينَتِهِنَّ, اور عورتیں کوئی ایسی چیز اپنے جسم کے اوپر نہ لگائیں جس کی آواز, جیسے گھنگر ہوتے ہیں, پاسیب ہوتے ہیں, یا کوئی ایسی چیز ہوتی ہے جس کی آواز زیورات کی نکل کر دوسرے مردوں تک پہنچے. فرمایا کہ وَلَا يَزْرِبْنَ بِأَرْجُلِهِنَّ, اور وہ عورتیں نہ مارے اپنے پیروں کو, یعنی پیر چلتے ہوئے کوئی ایسے گھنگرو کی اور پازیب کی آوازیں نہ آئیں, لِيُعْلَمَ مَا يُخْفِينَ, تاکہ پتہ چلے کہ وہ عورتیں اپنے اندر کیا چھپا رکھا ہے. من زینتِهِنَّ, اپنی زینت میں کی چیزوں میں سے, یعنی کوئی ایسی چیز کی آواز نہ آئے جو غیر مردوں کے کانوں سے ٹکرائے, جس کی وجہ سے ان کے جو ہے دل اس کی طرف متوجہ ہو. اسی کے ساتھ ساتھ علماء نے لکھا کہ جو عورت ہے اس عورت کا, عموماً بہت سارے لوگ اس بات کو اہمیت نہیں دیتے لیکن شریعت کا بہرحال مسئلہ ہے, اس کو یاد رکھنا چاہیے. وہ مسئلہ ہے عورت کی آواز کا. عورت کی آواز کا بھی مسئلہ یہ ہے کہ علماء نے لکھا ہے کہ عورت کی آواز میں بھی پردہ ہے, عورت کی آواز میں بھی پردہ ہے. بلکہ بخاری شریف اور مسلم شریف کی روایت میں آتا ہے کہ اگر کوئی آدمی نماز پڑھ رہا ہو اور نماز کے سامنے سے کوئی آدمی گزر رہا ہے تو مرد کو چاہیے کہ زور سے سبحان اللہ کہے, تاکہ اس کو پتہ چل جائے کہ کوئی دوسرا آدمی وہاں نماز پڑھ رہا ہے, وہ اس کے سامنے سے نہ گزرے. یا بعض روایت میں آتے ہیں کہ یوں ہاتھ آگے کر دے تاکہ اگر ہاتھ سے وہ رک سکتا ہے تو رک جائے, نماز ہی کے آگے سے نہ گزرے. لیکن عورت کے بارے میں فرمایا کہ عورت کو چاہیے کہ وہ اپنی آواز نہ نکالے, بلکہ یوں ہاتھ پر ہاتھ مارے یوں کر کے, تاکہ اگر وہ کوئی مرد ہے نامحرم ہے تو جہاں تک ممکن ہو سکے اپنی آواز اس مرد سے اس کے بات کرنے کی نوبت نہ آئے. اسی لیے اب مسئلہ یہ ہے کہ عورت کو تو بات کرنی پڑتی ہے اور مرد کو عورت سے بات کرنی پڑتی ہے, بہت سارے موقع پر کرنی پڑتی ہے. تو ایسے موقع کے اوپر علماء نے لکھا ہے کہ دو باتوں کا اہتمام کریں. ایک تو یہ ہے کہ اگر عورت کو یہ اندیشہ ہو کہ اس کی بات سے کوئی فتنہ پھیلے گا, کوئی ضرر پھیلے گا, تو وہاں تو عورت کو بات ہی نہیں کرنی چاہیے, مردوں کو سامنے کرنا چاہیے یا تحریر میں کوئی بات کرنی چاہیے. لیکن اگر اس کا اندیشہ اس کو نہیں ہے تب بھی اس کو چاہیے کہ اس لہجے میں گفتگو کرے نامحرم مردوں سے کہ نامحرم مرد کی ہمت نہ ہو پھر اس سے زیادہ بات کرنے کی. اس کو لکھا کہ پردرے لہجے میں بات کرے, کہ دروازے پہ کوئی آ گیا, فون پر کسی نے بات کر لی, تو حکم یہ ہے کہ اس لب و لہجے میں بات کرے جو پردرا لہجہ, زیادہ نرم لہجہ نہ ہو تو اگلے مرد کو پھر زیادہ اس کی طرف رغبت نہ ہو. کیونکہ حدیث شریف میں آتا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ عورتیں جو ہیں یہ شیطان کے جالوں میں سے ایک جال ہے. النساء من حبالۃ الشیطان, عورتیں شیطان کے جالوں میں سے ایک جال ہے, جو جس سے انسان متاثر ہوتا ہے یا انسان گناہ میں جلدی مائل ہوتا ہے وہ ہے نامحرم مردوں کے لیے, عورتوں کے لیے بھی. اس لیے شریعت نے جو پردے کی پابندی کے اتنے سخت احکامات رکھے ہیں, بنیادی طور پر در حقیقت شریعت کی نگاہ اس بات کے اوپر ہے کہ بے حیائی نہ پھیلے, کہ تمام بڑی بڑی خرابیوں کی بنیاد یہ بے حیائی ہے. جیسے میں نے سورہ نور کے شروع میں اس کی تفصیل عرض کی تھی, سورہ نور کے شروع میں یہ بات آئی تھی کہ جتنے گناہ ہیں ان گناہوں میں سب سے بڑا گناہ, بڑے کبیرہ گناہوں میں سے گناہ بے حیائی ہے, بدکاری ہے, زنا ہے. اور اس زنا کا پہلا دروازہ بدنظری ہے, اور بدنظری کو چار چاند لگ جاتے ہیں بے پردگی کے ساتھ. اگر بدنظری ہو تو
तो ज्यादा मौके इंसान को मुयसर आते हैं अगर बेपर्दगी हो। और हजरत मुफ्ती साहब रहमतुल्लाह ने भी लिखा और थानवी रहमतुल्लाह ने भी लिखा अपने मवाइज में तफसीर में कि जब बेपर्दगी फैलती है और बेहयाई का रिवाज होता है फिर उससे पूरा मुआशरा मुतासिर होता है। आप कोई इंसान यह ना समझे, ये जो कुरान करीम की आयत आई थी ना अज़ानिया तो लिज़ानी कि जानिया मर्द के लिए जानी और जानिया औरत के लिए जानी मर्द होता है और जानी मर्द के लिए जानिया औरत होती है। ये आयत की तफसीर में मैंने उस वक्त भी ये बात अर्ज की थी कि इंसान का मिजाज ये बन जाता है कि जानिया मर्द को जानिया औरत को जानी मर्द पसंद आते हैं और जानी मर्द को जानिया औरतें पसंद आती हैं, उनको शरीफ लोग नहीं पसंद आते। ये लिखा है नताइज में कि जो कुरान करीम का आयत में बिलावजह नहीं फरमाया कि जानिया के लिए जानिया के लिए जानिया जानी के लिए जानिया, पाकदामन के लिए औरतों के लिए पाकदामन मर्द हैं और पाकदामन औरतों के लिए पाकदामन मर्द हैं और पाकदामन मर्दों के लिए पाकदामन औरतें। हजरत मुफ्ती साहब रहमतुल्लाह ने कहा यह आदत का बयान है, ये अल्लाह की तरफ से पकड़ का बयान नहीं है, ये आदत का बयान है। आदतुल्लाह ये है कि गलत माशरे में लोग इसी तरह को पसंद करते हैं। आप देखो शराबी कबाबी खानदान, बड़े आजाद मनुष्य लोग वो हमेशा अपने जैसे लोगों को पसंद करेंगे, कभी भी शरीफ खानदान में नहीं आएंगे। शरीफ खानदान के लोग कभी उस खानदान में नहीं जाएंगे। ये क्यों? ये मिजाज बन जाता है। हजरत मुफ्ती साहब रहमतुल्लाह ने लिखा कि बात ये है कि पर्दे के अहकाम इसलिए हैं ताकि पाकिजगी पैदा हो। जब पाकिजगी पैदा होती है तो मुआशरे के अंदर से बेहयाई खत्म होती है। जब मुआशरे में से बेहयाई खत्म होती है तो फिर उसकी वजह से एक सेहतमंद मुआशरा वजूद में आता है। लेकिन अगर एक इंसान ये सोचे कि मैं तो खूब बदनजरी करूं, मैं तो हर तरह के गुनाह के काम में मुब्तला हो जाऊं, लेकिन मेरी बीवी मेरी बेटी मेरी बहन ये इसमें मुब्तला ना हो, तो फरमाया कि ये काम नहीं होता। फिर तो जो माहौल बनता है उस माहौल में फिर सब बहते हैं। अगर एक मर्द किसी दूसरे की बेटी और बीवी की तरफ गलत नजर से देख रहा है तो फिर वो ये समझ ले कि उसके साथ भी फिर यही कुछ हो रहा होगा। क्या वो पसंद करेगा इस बात को कि इसके घर की औरतों के साथ ये हरकतें की जाए? तो जब वो अपने लिए पसंद नहीं करता तो दूसरे की तरफ कैसे नजर उठा के देखता? इसलिए फरमाया कि अपने मुआशरे को पुरसकून बनाओ, अपने माहौल को पुरसकून बनाओ। माहौल की पुरसकून बनने की बुनियादी चीज ये है कि अपने माहौल को पाकीजा बनाओ, बेहयाई को खत्म करो, बदनजरी को खत्म करो और पर्दे को रिवाज दो। जितना पर्दे को रिवाज मिलेगा उतने ही अल्लाह ताला हया अता फरमाएंगे और पाकबाजी अता फरमाएंगे। इसलिए फरमाया कि औरतों की भी आवाज का मामला ये फरमाया कि अगर जरूरत पड़े तो इस तरीके से बातें करें और मर्द से तो उस मर्द को उसकी तरफ रगबत कम से कम हो। वतूबू इलल्लाह जमीअन अय्युहल मोमिनून, कुरान करीम में फरमाया अल्लाह रब्बुल इज्जत ने इन सब बातों के बाद कि देखो ये मामलात ऐसे हैं कि इन मामलात की वजह से ऊंच नीच हो ही जाती है, किससे नहीं होती। हम लोग जिस माहौल और मुआशरे में जिंदा हैं, हर तरफ बेपर्दगी का माहौल है, नजरें भी इंसान की उठती हैं, ना बहरम की तरफ भी इंसान देखता है, औरतें भी देखती हैं, मर्द भी देखते हैं, औरतों से पर्दों में कोताही हो जाती है, मर्दों से नजर में कोताही हो जाती है, इंसान है खताओं के पुतले हैं। फरमाते अपनी तरफ से कोशिश करो और फिर फरमाया कि तूबु इलल्लाह जमीअन, अल्लाह की तरफ तुम मुकम्मल सब मिलकर तौबा करो, तौबा करते रहो, अल्लाह से तौबा करो कि या अल्लाह अपनी सब कोशिश करते हैं, पर्दे की भी करते हैं, नजर झुकाने की भी करते हैं, लेकिन क्या करें माहौल ऐसा है मुआशरा ऐसा है नजर की भूल चूक हो जाती है। तौबा करते रहो ऐ मोमिनून, लअल्लकुम तुफ्लिहून, ताकि तुम भलाई पाओ। इसीलिए हमारे तमाम हजरात तमाम बुजुर्ग तमाम अकाबरीन ये फरमाते हैं कि रोजाना एक मरतबा इस्तिग़फ़ार की तस्बीह जरूर पढ़ लिया करो कम अज कम, वरना सुबह शाम बताते हैं कि एक मरतबा 5-6 तस्बीहात हमारे बुजुर्गों का मामूल है। तमाम बुजुर्गाने दीन जितने भी हैं वो बताते हैं हमारे सिलसिले के 6 तस्बीहात का तमाम हर एक को करना चाहिए। नंबर एक इस्तिग़फ़ार की तस्बीह पढ़े, ये सारी गुनाह हमसे होते हैं, दिन रात होते हैं, खता है इंसान खता का पुतला है। दूसरी दुरूद शरीफ, तीसरी हमारे मेरे शेख हजरत नवाब कैसर साहब, हजरत डॉक्टर साहब रहमतुल्लाह अलैह के बाद जब इस्लाही ताल्लुक हजरत नवाब साहब से हुआ, हजरत नवाब कैसर साहब रहमतुल्लाह अलैह, तो उन्होंने मैंने उनसे पूछा कि हजरत तस्बीहात किस तरतीब से पढ़ा करूं, पढ़ते तो हैं इस्तिग़फ़ार दुरूद शरीफ सारी। फरमाया करते थे कि देखो भाई पहले पढ़ा करो इस्तिग़फ़ार, गुनाह से अपने आप को पाक करो,
जब साफ सफाई होगी तो खुशबू लगाओगे ना, गंदे कपड़े में कोई खुशबू लगाता? आप नहाते हो, कपड़े बदलते, फिर खुशबू लगाते हैं ना। तो फरमाया कि पहले तुम अपने आप को पाक करो, साफ करो, दुरूद शरीफ इस्तगफार पहले कर ली एक तस्बीह, अब उसके बाद दुरूद शरीफ पढ़ो। फरमाया कि दुरूद शरीफ पढ़ने का मतलब है तुमने खुशबू लगा ली। फिर फरमाते कि अब तुम बकिया अज़कार किया करो, तो सुभान अल्लाह व बिहम्दिही सुभान अल्लाह अज़ीम। हदीस शरीफ में आता है कि जो कोई इंसान इस दुआ के इस कलिमे को पढ़ता है, जो हद बुखारी शरीफ की सबसे आखिरी हदीस भी है, कलिमतानी खफीफतानी, कलिमतानी खफीफतानी अलल लिसान सकीलतानी अलल मीज़ान, के ये दो कलिमे ऐसे हैं जो जबान पर बहुत हल्के हैं लेकिन मीज़ान अमल में बहुत भारी भारी हैं, वो है सुभान अल्लाह व बिहम्दिही सुभान अल्लाह अज़ीम। हदीस शरीफ में फरमाया नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, जो कोई इंसान इस तस्बीह का तमाम करता है उस इंसान के अगर समंदर के झाग के बराबर भी गुनाह होते हैं, अल्लाह ताला उन गुनाहों को माफ फरमा देते हैं। तो देखो है तो तस्बीह पढ़ो तो एक मिनट भी नहीं लगता, 100 मरतबा पढ़ने में 2 मिनट लगते होंगे, लेकिन छोटे मोटे कितने गुनाह होते हैं हमसे। नजर के मामलात को आप ले लें या दूसरे हजारों मामलात हैं, होते रहते हैं, वो माफ अल्लाह ताला उसको फरमाते। तो तीसरी तस्बीह है सुभानअल्लाह व बिहम्दिही सुभानअल्लाह अज़ीम। चौथी तस्बीह है तीसरा कलिमा सुभानअल्लाह वल्हम्दुलिल्लाह वला इलाहा इल्लल्लाह वल्लाहु अकबर। चौथी तस्बीह ये हो गई। पांचवी तस्बीह ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलियिल अज़ीम। छठी तस्बीह ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। ये है सबसे। तो फरमाया वतूबू इलल्लाह जमीआ, तौबा तो करते हैं लेकिन इसको भी पढ़ा करें। यह तौबा करने में बहुत बुनियादी अहम चीज है, इसका हिस्सा है। वतूबू इलल्लाह जमीआ, अल्लाह ताला की तरफ तौबा करो सब मिलकर आगे, और तौबा करो अल्लाह के आगे सब मिलकर। अय्युहल मोमिनून, ऐ ईमान वालो, लअल्लकुम तुफ्लिहून, शायद कि तुम फला पा जाओ। मतलब यह है कि अपने से कोशिश करो, अपने से मेहनत करो। मैंने जैसा अर्ज किया, जब खराबी ज्यादा फैलती है तो काम करने में जरा दुश्वारी होती है लेकिन मुश्किल नहीं होती। हमारे यहां बेपरदगी का माहौल बढ़ रहा है लेकिन जो घराने अपने घरों में अहतमाम करते हैं अल्हम्दुलिल्लाह वो करते हैं। आप उनसे पूछो, उनको कोई तकलीफ भी नहीं होती, आदत बन गई, मिजाज बन गया, माहौल बन गया। अपने खानदान में इसका अहतमाम करें, अपने कम से कम एक फैमिली है, एक खानदान के लोग हैं, आपस में मिलकर इस बात का तमाम करें कि हमारी औरतें पर्दा करेंगी, हम लोग मखलूत इस्तेमाल में नहीं शरीक होंगे, अपने से जो कर सकते हैं वो करें। आप देखिए फिर कोई दुश्मनी पेश नहीं आती।